गाइस इतना मज़ा आ रहा है, इतना मज़ा आ रहा है कि यहाँ पे ना पूरा सिमरन इधर देखो। ये तो अभी गोप्रो से बना, ये ले गोप्रो से बना हुआ है, गोप्रो से तो ऐसी है। तो गाइस पूरा भीमताल देखो, इतनी दूर तक आ गए हम लोग। और ये है तालों में नैनीताल। और पूछो तुम्हें कैसा लग रहा है, पूछो कैसा लग रहा है।